हेलो दोस्तों, मेरे फर्स्ट ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। और हमें ब्लॉग बनाना अभी आता नहीं है, हम धीरे धीरे सीख लेंगे। और देखो ये मेरा छोटा बेटा है, आओ हम दिखाएं। देखो ये बहुत नटखटा शरारती भी है, देखो कैसे दांत दिखा रहा है। और देखो और देखो ये मेरा बड़ा बेटा है। और देखो ये तो बहुत अच्छा है और ये गुस्सा भी नहीं करता है, ये बहुत शैतानी और शरारती करता है। ये आओ हम आप दिखा रहे हैं, हम पतंग उड़ाने जा रहे हैं अपने बच्चों के साथ में। चलो आओ, देखो ये पतंग खाली है, अभी ताकत की लेके आओ। देखो इन्होंने कैसे टेपिंग की है। अरे देखो इस प्रकार से इन्होंने टेपिंग कर दी है। पतंग में बांधो दिखा, ऐसे करके इसको बांध दिया है। दे दिया तो हम लेके पतंग जा रहे हैं देने के लिए। देखो आप तो देखो यहाँ दुकान दिखा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं पतंग दे दिए।